ARTO कार्यालय रामपुर द्वारा यह सूचना जारी की जाती है कि कुछ निर्माण वाहन स्वामियों द्वारा परिवहन कर का भुगतान निर्धारित समय सीमा में नहीं किया गया है। ऐसे सभी वाहनों की सूची अब सार्वजनिक रूप से प्रकाशित की जा रही है। सभी संबंधित निर्माण वाहन मालिकों से अनुरोध है कि वे सूची में अपना नाम जांचें और शीघ्र कर भुगतान सुनिश्चित करें। इस सूची में जिन वाहनों के नाम सम्मिलित हैं, उनके वाहन स्वामी आवश्यक विधिक कार्रवाई के लिए स्वयं उत्तरदायी होंगे। रजिस्ट्रेशन संख्या UP 22 AT 8626। रजिस्ट्रेशन तिथि 12 जुलाई 2021। वाहन प्रकार निर्माण वाहन। फिटनेस वैधता 12 जून 2023। मालिक का प्रकार व्यक्तिगत। कर अवधि प्रारंभ 1 अगस्त 2022। कर अवधि समाप्ति 31 जुलाई 2025। कर राशि 45,360। जुर्माना 24,948। मोबाइल नंबर 9012230214। वर्तमान पता ग्राम महतोष, तहसील रामपुर। कुल बकाया 70,308। रजिस्ट्रेशन संख्या UP 22 AT 9322। रजिस्ट्रेशन तिथि 6 मई 2022। वाहन प्रकार निर्माण वाहन। फिटनेस वैधता 5 मई 2024। मालिक का प्रकार व्यक्तिगत। कर अवधि प्रारंभ 1 मई 2023। कर अवधि समाप्ति 30 अप्रैल 2026। कर राशि 45,360। जुर्माना 24,948। मोबाइल नंबर 8958111314। वर्तमान पता शिवनगर के पास रामनगर, तहसील बिलासपुर। कुल बकाया 70,308। रजिस्ट्रेशन संख्या UP 22 AT 8872। रजिस्ट्रेशन तिथि 31 जनवरी 2022। वाहन प्रकार निर्माण वाहन। फिटनेस वैधता 30 जनवरी 2024। मालिक का प्रकार व्यक्तिगत। कर अवधि प्रारंभ 1 दिसंबर 2022। कर अवधि समाप्ति 30 नवंबर 2025। कर राशि 45,360। जुर्माना 24,948। मोबाइल नंबर 8449978097। वर्तमान पता मकान संख्या 138, ग्राम कसिया, तहसील टांडा। कुल बकाया 70,308। रजिस्ट्रेशन संख्या UP 22 AT 9470। रजिस्ट्रेशन तिथि 4 जून 2022। वाहन प्रकार निर्माण वाहन। फिटनेस वैधता 3 जून 2024। मालिक का प्रकार व्यक्तिगत। कर अवधि प्रारंभ 1 जून 2023। कर अवधि समाप्ति 31 मई 2026। कर राशि 45,360। जुर्माना 24,948। मोबाइल नंबर 8445885555। वर्तमान पता 21 अशोक नगर, मनपुर ओझा, तहसील बिलासपुर। कुल बकाया 70,308। रजिस्ट्रेशन संख्या UP 22 AT 9110। रजिस्ट्रेशन तिथि 28 मार्च 2022। वाहन प्रकार निर्माण वाहन। फिटनेस वैधता 27 मार्च 2024। मालिक का प्रकार व्यक्तिगत। कर अवधि प्रारंभ 1 मार्च 2023। कर अवधि समाप्ति 28 फरवरी 2026। कर राशि 45,360। जुर्माना 24,948। मोबाइल नंबर 8979255922। वर्तमान पता मकान संख्या 138, ग्राम कसिया कुंडा, पोस्ट अधूरा। कुल बकाया 70,308। रजिस्ट्रेशन संख्या UP 22 AT 9468। रजिस्ट्रेशन तिथि 3 जून 2022। वाहन प्रकार निर्माण वाहन। फिटनेस वैधता 2 जून 2024। मालिक का प्रकार व्यक्तिगत। कर अवधि प्रारंभ 1 जून 2023। कर अवधि समाप्ति 31 मई 2026। कर राशि 45,360। जुर्माना 24,948। मोबाइल नंबर
9012844248। वर्तमान पता ग्राम बड़ी बड़ियाल, पोस्ट नरपत नगर। कुल बकाया 70,308। रजिस्ट्रेशन संख्या UP 22AT9118। रजिस्ट्रेशन तिथि 30 मार्च 2022। वाहन प्रकार निर्माण वाहन। फिटनेस वैधता 29 मार्च 2024। मालिक का प्रकार व्यक्तिगत। कर अवधि प्रारंभ 1 मार्च 2023। कर अवधि समाप्ति 28 फरवरी 2026। कर राशि 45,360। जुर्माना 24,948। मोबाइल नंबर 8449856310। वर्तमान पता ग्राम मिलक मुगला, पोस्ट पीपली नायक। कुल बकाया 70,308। रजिस्ट्रेशन संख्या UP 22AT9601। रजिस्ट्रेशन तिथि 29 जून 2022। वाहन प्रकार निर्माण वाहन। फिटनेस वैधता 28 जून 2024। मालिक का प्रकार फर्म। कर अवधि प्रारंभ 1 जून 2023। कर अवधि समाप्ति 31 मई 2026। कर राशि 45,360। जुर्माना 24,948। मोबाइल नंबर 9927567766। वर्तमान पता ग्राम सिसोना, तहसील बिलासपुर। कुल बकाया 70,308। रजिस्ट्रेशन संख्या UP 22AT9573। रजिस्ट्रेशन तिथि 25 जून 2022। वाहन प्रकार निर्माण वाहन। फिटनेस वैधता 24 जून 2024। मालिक का प्रकार व्यक्तिगत। कर अवधि प्रारंभ 1 जून 2023। कर अवधि समाप्ति 31 मई 2026। कर राशि 45,360। जुर्माना 24,948। मोबाइल नंबर 6395439735। वर्तमान पता मकान संख्या 108, ग्राम इमरता राय, रामपुर। कुल बकाया 70,308। रजिस्ट्रेशन संख्या UP 22BT1545। रजिस्ट्रेशन तिथि 18 मार्च 2023। वाहन प्रकार निर्माण वाहन। फिटनेस वैधता 17 मार्च 2025। मालिक का प्रकार फर्म। कर अवधि प्रारंभ 1 सितंबर 2023। कर अवधि समाप्ति 31 अगस्त 2025। कर राशि 42,000। जुर्माना 23,364। मोबाइल नंबर 9456666131। वर्तमान पता प्रॉप सतनाम, ग्राउंड फ्लोर, बिजली घर के पास। कुल बकाया 65,364। रजिस्ट्रेशन संख्या UP 22AT8606। रजिस्ट्रेशन तिथि 6 दिसंबर 2021। वाहन प्रकार निर्माण वाहन। फिटनेस वैधता 5 दिसंबर 2023। मालिक का प्रकार फर्म। कर अवधि प्रारंभ 1 अप्रैल 2024। कर अवधि समाप्ति 30 सितंबर 2025। कर राशि 40,950। जुर्माना 17,064। मोबाइल नंबर 7534000725। वर्तमान पता ग्राम पट्टी कलां, तहसील सुअर, जिला रामपुर। कुल बकाया 58,014। रजिस्ट्रेशन संख्या UP 22BT2589। रजिस्ट्रेशन तिथि 28 जुलाई 2023। वाहन प्रकार निर्माण वाहन। फिटनेस वैधता 27 जुलाई 2025। मालिक का प्रकार फर्म। कर अवधि प्रारंभ 1 जुलाई 2024। कर अवधि समाप्ति 30 सितंबर 2025। कर राशि 34,125। जुर्माना 11,604। मोबाइल नंबर 8878578033। वर्तमान पता लाडपुर सेमरा, तहसील सुअर। कुल बकाया 45,729। रजिस्ट्रेशन संख्या UP 22BT2726। रजिस्ट्रेशन तिथि 11 अगस्त 2023। वाहन प्रकार निर्माण वाहन। फिटनेस वैधता 10 अगस्त 2025। मालिक का प्रकार
फर्म। कर अवधि प्रारंभ 1 मई 2024, कर अवधि समाप्ति 30 अप्रैल 2026, कर राशि 34,020, जुर्माना 11,057, मोबाइल नंबर 9899511266, वर्तमान पता ग्राम अकबराबाद ध्रियाल, टांडा, जिला रामपुर, कुल बकाया 45,077, रजिस्ट्रेशन संख्या UP 22AT8298, रजिस्ट्रेशन तिथि 22 सितंबर 2021, वाहन प्रकार निर्माण वाहन, फिटनेस वैधता 29 सितंबर 2025, मालिक का प्रकार व्यक्तिगत, कर अवधि प्रारंभ 1 जनवरी 2024, कर अवधि समाप्ति 30 सितंबर 2025, कर राशि 29,400, जुर्माना 14,490, मोबाइल नंबर 7055272165, वर्तमान पता गोसामपुर नांकार, जिला रामपुर 244901, कुल बकाया 43,890, रजिस्ट्रेशन संख्या UP 22AT8415, रजिस्ट्रेशन तिथि 6 अक्टूबर 2021, वाहन प्रकार निर्माण वाहन, फिटनेस वैधता 5 अक्टूबर 2025, मालिक का प्रकार व्यक्तिगत, कर अवधि प्रारंभ 1 दिसंबर 2023, कर अवधि समाप्ति 31 जुलाई 2025, कर राशि 28,000, जुर्माना 14,630, मोबाइल नंबर 9528536623, वर्तमान पता शौकत नगर, सिंगन खेड़ा, जिला रामपुर, कुल बकाया 42,630, रजिस्ट्रेशन संख्या UP 22BT4480, रजिस्ट्रेशन तिथि 2 मार्च 2024, वाहन प्रकार निर्माण वाहन, फिटनेस वैधता 1 मार्च 2026, मालिक का प्रकार फर्म, कर अवधि प्रारंभ 1 मई 2024, कर अवधि समाप्ति 31 जुलाई 2025, कर राशि 31,500, जुर्माना 10,710, मोबाइल नंबर 9756652994, वर्तमान पता आकांक्षा ऑटोमोबाइल्स के पास, बिलासपुर, कुल बकाया 42,210, रजिस्ट्रेशन संख्या UP 22BT0826, रजिस्ट्रेशन तिथि 9 दिसंबर 2022, वाहन प्रकार निर्माण वाहन, फिटनेस वैधता 8 दिसंबर 2024, मालिक का प्रकार फर्म, कर अवधि प्रारंभ 1 अक्टूबर 2023, कर अवधि समाप्ति 30 सितंबर 2025, कर राशि 30,240, जुर्माना 10,584, मोबाइल नंबर 9899511266, वर्तमान पता असदुल्लापुर, मिलक, जिला रामपुर 243701, कुल बकाया 40,824, रजिस्ट्रेशन संख्या UP 22BT1978, रजिस्ट्रेशन तिथि 12 मई 2023, वाहन प्रकार निर्माण वाहन, फिटनेस वैधता 11 मई 2025, मालिक का प्रकार फर्म, कर अवधि प्रारंभ 1 अप्रैल 2024, कर अवधि समाप्ति 31 मार्च 2026, कर राशि 30,240, जुर्माना 10,584, मोबाइल नंबर 9810304070, वर्तमान पता हाईवे स्टोन, तहसील सुअर, जिला रामपुर, कुल बकाया 40,824, रजिस्ट्रेशन संख्या UP 22BT1915, रजिस्ट्रेशन तिथि 3 मई 2023, वाहन प्रकार निर्माण वाहन, फिटनेस वैधता 2 मई 2025, मालिक का प्रकार व्यक्तिगत, कर अवधि प्रारंभ 1 अप्रैल 2024, कर अवधि समाप्ति 31 मार्च 2026, कर राशि 30,240, जुर्माना 10,584, मोबाइल नंबर 9756568319, वर्तमान पता ग्राम हमीरपुर मंजरा, मिलक।
कुल बकाया 40,824। रजिस्ट्रेशन संख्या UP 22BT0344। रजिस्ट्रेशन तिथि 22 सितंबर 2022। वाहन प्रकार निर्माण वाहन। फिटनेस वैधता 21 सितंबर 2024। मालिक का प्रकार व्यक्तिगत। कर अवधि प्रारंभ 1 सितंबर 2023। कर अवधि समाप्ति 31 अगस्त 2025। कर राशि 30,240। जुर्माना 9,828। मोबाइल नंबर 9568313960। वर्तमान पता कूप शाहबाद, जिला रामपुर 243701। कुल बकाया 40,068। रजिस्ट्रेशन संख्या UP 22BT1703। रजिस्ट्रेशन तिथि 6 अप्रैल 2023। वाहन प्रकार निर्माण वाहन। फिटनेस वैधता 5 अप्रैल 2025। मालिक का प्रकार व्यक्तिगत। कर अवधि प्रारंभ 1 मार्च 2024। कर अवधि समाप्ति 28 फरवरी 2026। कर राशि 30,240। जुर्माना 9,828। मोबाइल नंबर 8958063854। वर्तमान पता 16 मिलक तहव्वर अली खान, नया गांव। कुल बकाया 40,068। रजिस्ट्रेशन संख्या UP 22BT1535। रजिस्ट्रेशन तिथि 18 मार्च 2023। वाहन प्रकार निर्माण वाहन। फिटनेस वैधता 17 मार्च 2025। मालिक का प्रकार व्यक्तिगत। कर अवधि प्रारंभ 1 मार्च 2024। कर अवधि समाप्ति 28 फरवरी 2026। कर राशि 30,240। जुर्माना 9,828। मोबाइल नंबर 7678687771। वर्तमान पता कलिया नगला, जिला रामपुर 244927। कुल बकाया 40,068। रजिस्ट्रेशन संख्या UP 22BT0975। रजिस्ट्रेशन तिथि 2 जनवरी 2023। वाहन प्रकार निर्माण वाहन। फिटनेस वैधता 1 जनवरी 2025। मालिक का प्रकार व्यक्तिगत। कर अवधि प्रारंभ 1 दिसंबर 2023। कर अवधि समाप्ति 30 नवंबर 2025। कर राशि 30,240। जुर्माना 9,828। मोबाइल नंबर 8750553121। वर्तमान पता खेमपुर, जिला रामपुर 244921। कुल बकाया 40,068। रजिस्ट्रेशन संख्या UP 22BT0128। रजिस्ट्रेशन तिथि 27 अगस्त 2022। वाहन प्रकार निर्माण वाहन। फिटनेस वैधता 26 अगस्त 2024। मालिक का प्रकार व्यक्तिगत। कर अवधि प्रारंभ 1 अगस्त 2023। कर अवधि समाप्ति 31 जुलाई 2025। कर राशि 30,240। जुर्माना 9,828। मोबाइल नंबर 9917765781। वर्तमान पता बड़ा गांव, जिला रामपुर 244922। कुल बकाया 40,068। रजिस्ट्रेशन संख्या UP 22BT0188। रजिस्ट्रेशन तिथि 3 सितंबर 2022। वाहन प्रकार निर्माण वाहन। फिटनेस वैधता 2 सितंबर 2024। मालिक का प्रकार व्यक्तिगत। कर अवधि प्रारंभ 1 अगस्त 2023। कर अवधि समाप्ति 31 जुलाई 2025। कर राशि 30,240। जुर्माना 9,828। मोबाइल नंबर 9084627915। वर्तमान पता बड़ा गांव, जिला रामपुर 244922। कुल बकाया 40,068। रजिस्ट्रेशन संख्या UP 22BT1058। रजिस्ट्रेशन तिथि 13 जनवरी 2023। वाहन प्रकार निर्माण वाहन। फिटनेस वैधता 12 जनवरी 2025। मालिक का प्रकार व्यक्तिगत।
कर अवधि प्रारंभ 1 दिसंबर 2023, कर अवधि समाप्ति 30 नवंबर 2025, कर राशि 30,240, जुर्माना 9,828, मोबाइल नंबर 6395635212, वर्तमान पता क्योरार मिलक, क्योरार, जिला रामपुर 243701, कुल बकाया 40,068, रजिस्ट्रेशन संख्या UP 22BT 2632, रजिस्ट्रेशन तिथि 2 अगस्त 2023, वाहन प्रकार निर्माण वाहन, फिटनेस वैधता 1 अगस्त 2025, मालिक का प्रकार व्यक्तिगत, कर अवधि प्रारंभ 1 जुलाई 2024, कर अवधि समाप्ति 30 जून 2026, कर राशि 30,240, जुर्माना 9,828, मोबाइल नंबर 8449504058, वर्तमान पता चकिया हयात नगर, जिला रामपुर, कुल बकाया 40,068, रजिस्ट्रेशन संख्या UP 22BT 0946, रजिस्ट्रेशन तिथि 26 दिसंबर 2022, वाहन प्रकार निर्माण वाहन, फिटनेस वैधता 25 दिसंबर 2024, मालिक का प्रकार व्यक्तिगत, कर अवधि प्रारंभ 1 दिसंबर 2023, कर अवधि समाप्ति 30 नवंबर 2025, कर राशि 30,240, जुर्माना 9,828, मोबाइल नंबर 9756085264, वर्तमान पता ग्राम पजावा, तहसील मिलक, पंचायत पजावा, कुल बकाया 40,068, रजिस्ट्रेशन संख्या UP 22BT 0825, रजिस्ट्रेशन तिथि 9 दिसंबर 2022, वाहन प्रकार निर्माण वाहन, फिटनेस वैधता 8 दिसंबर 2024, मालिक का प्रकार व्यक्तिगत, कर अवधि प्रारंभ 1 नवंबर 2023, कर अवधि समाप्ति 31 अक्टूबर 2025, कर राशि 30,240, जुर्माना 9,828, मोबाइल नंबर 9410405012, वर्तमान पता रुस्तमपुर मिलक, जिला रामपुर 243701, कुल बकाया 40,068, रजिस्ट्रेशन संख्या UP 22BT 1702, रजिस्ट्रेशन तिथि 6 अप्रैल 2023, वाहन प्रकार निर्माण वाहन, फिटनेस वैधता 5 अप्रैल 2025, मालिक का प्रकार व्यक्तिगत, कर अवधि प्रारंभ 1 मार्च 2024, कर अवधि समाप्ति 28 फरवरी 2026, कर राशि 30,240, जुर्माना 9,828, मोबाइल नंबर 7906746551, वर्तमान पता मकान संख्या 03, ग्राम मुकरपुर, जिला रामपुर, कुल बकाया 40,068, रजिस्ट्रेशन संख्या UP 22BT 2147, रजिस्ट्रेशन तिथि 31 मई 2023, वाहन प्रकार निर्माण वाहन, फिटनेस वैधता 30 मई 2025, मालिक का प्रकार व्यक्तिगत, कर अवधि प्रारंभ 1 मई 2024, कर अवधि समाप्ति 30 अप्रैल 2026, कर राशि 30,240, जुर्माना 9,828, मोबाइल नंबर 9690880818, वर्तमान पता ग्राम सुजातगंज खेड़ा, तहसील अधूरी, कुल बकाया 40,068, रजिस्ट्रेशन संख्या UP 22BT 1684, रजिस्ट्रेशन तिथि 3 अप्रैल 2023, वाहन प्रकार निर्माण वाहन, फिटनेस वैधता 2 अप्रैल 2025, मालिक का प्रकार व्यक्तिगत, कर अवधि प्रारंभ 1 मार्च 2024, कर अवधि समाप्ति 28 फरवरी 2026, कर राशि 30,240, जुर्माना 9,828, मोबाइल नंबर 9368003474,
वर्तमान पता सईद नगर, टांडा, बदल्ली, जिला रामपुर। कुल बकाया 40,068। रजिस्ट्रेशन संख्या UP 22BT 1559। रजिस्ट्रेशन तिथि 20 मार्च 2023। वाहन प्रकार निर्माण वाहन। फिटनेस वैधता 19 मार्च 2025। मालिक का प्रकार व्यक्तिगत। कर अवधि प्रारंभ 1 मार्च 2024। कर अवधि समाप्ति 28 फरवरी 2026। कर राशि 30,240। जुर्माना 9,828। मोबाइल नंबर 9410696111। वर्तमान पता शौकत नगर, सिंगन खेड़ा, जिला रामपुर। कुल बकाया 40,068। रजिस्ट्रेशन संख्या UP 22BT 1683। रजिस्ट्रेशन तिथि 3 अप्रैल 2023। वाहन प्रकार निर्माण वाहन। फिटनेस वैधता 2 अप्रैल 2025। मालिक का प्रकार व्यक्तिगत। कर अवधि प्रारंभ 1 मार्च 2024। कर अवधि समाप्ति 28 फरवरी 2026। कर राशि 30,240। जुर्माना 9,828। मोबाइल नंबर 7088349373। वर्तमान पता ग्राम परसुपुरा, पोस्ट दाढ़ियाल। कुल बकाया 40,068। रजिस्ट्रेशन संख्या UP 22BT 1378। रजिस्ट्रेशन तिथि 24 फरवरी 2023। वाहन प्रकार निर्माण वाहन। फिटनेस वैधता 23 फरवरी 2025। मालिक का प्रकार व्यक्तिगत। कर अवधि प्रारंभ 1 फरवरी 2024। कर अवधि समाप्ति 31 जनवरी 2026। कर राशि 30,240। जुर्माना 9,828। मोबाइल नंबर 7248041478। वर्तमान पता ग्राम महतोष, तहसील बिलासपुर। कुल बकाया 40,068। रजिस्ट्रेशन संख्या UP 22BT 0319। रजिस्ट्रेशन तिथि 19 सितंबर 2022। वाहन प्रकार निर्माण वाहन। फिटनेस वैधता 18 सितंबर 2024। मालिक का प्रकार व्यक्तिगत। कर अवधि प्रारंभ 1 सितंबर 2023। कर अवधि समाप्ति 31 अगस्त 2025। कर राशि 30,240। जुर्माना 9,828। मोबाइल नंबर 9756351840। वर्तमान पता 362 लालपुर कलां, जिला रामपुर 244927। कुल बकाया 40,068। रजिस्ट्रेशन संख्या UP 22BT 2370। रजिस्ट्रेशन तिथि 27 जून 2023। वाहन प्रकार निर्माण वाहन। फिटनेस वैधता 26 जून 2025। मालिक का प्रकार व्यक्तिगत। कर अवधि प्रारंभ 1 जून 2024। कर अवधि समाप्ति 31 मई 2026। कर राशि 30,240। जुर्माना 9,828। मोबाइल नंबर 7668543402। वर्तमान पता मंडवा, हसनपुर, जिला रामपुर। कुल बकाया 40,068। रजिस्ट्रेशन संख्या UP 22AT 8836। रजिस्ट्रेशन तिथि 24 जनवरी 2022। वाहन प्रकार निर्माण वाहन। फिटनेस वैधता 14 अप्रैल 2026। मालिक का प्रकार व्यक्तिगत। कर अवधि प्रारंभ 1 मई 2024। कर अवधि समाप्ति 31 जुलाई 2025। कर राशि 21,000। जुर्माना 8,330। मोबाइल नंबर 9557698518। वर्तमान पता बालपुरा, बलुपुरा, जिला रामपुर। कुल बकाया 29,330। रजिस्ट्रेशन संख्या UP 22BT 1176। रजिस्ट्रेशन तिथि 31 जनवरी 2023। वाहन प्रकार निर्माण वाहन। फिटनेस वैधता 30 जनवरी 2025। मालिक का प्रकार व्यक्तिगत। कर अवधि प्रारंभ
1 जुलाई 2024। कर अवधि समाप्ति 30 सितंबर 2025। कर राशि 21,000। जुर्माना 7,140। मोबाइल नंबर 9927232142। वर्तमान पता बिजपुरी, लालपुर कलां, जिला रामपुर। कुल बकाया 28,140। रजिस्ट्रेशन संख्या UP 22AT9189। रजिस्ट्रेशन तिथि 12 अप्रैल 2022। वाहन प्रकार निर्माण वाहन। फिटनेस वैधता 11 अप्रैल 2026। मालिक का प्रकार व्यक्तिगत। कर अवधि प्रारंभ 1 जुलाई 2024। कर अवधि समाप्ति 30 सितंबर 2025। कर राशि 21,000। जुर्माना 7,140। मोबाइल नंबर 9758829786। वर्तमान पता ग्राम कसिया कुंडा, पोस्ट टांडा। कुल बकाया 28,140। रजिस्ट्रेशन संख्या UP 22BT1916। रजिस्ट्रेशन तिथि 3 मई 2023। वाहन प्रकार निर्माण वाहन। फिटनेस वैधता 2 मई 2025। मालिक का प्रकार फर्म। कर अवधि प्रारंभ 1 जुलाई 2024। कर अवधि समाप्ति 30 सितंबर 2025। कर राशि 21,000। जुर्माना 7,140। मोबाइल नंबर 9756666112। वर्तमान पता ग्राउंड फ्लोर, बिजली घर के पास, मथखेरा। कुल बकाया 28,140। रजिस्ट्रेशन संख्या UP 22BT1643। रजिस्ट्रेशन तिथि 29 मार्च 2023। वाहन प्रकार निर्माण वाहन। फिटनेस वैधता 28 मार्च 2025। मालिक का प्रकार व्यक्तिगत। कर अवधि प्रारंभ 1 जून 2024। कर अवधि समाप्ति 31 अगस्त 2025। कर राशि 21,000। जुर्माना 7,140। मोबाइल नंबर 9761030421। वर्तमान पता बिझड़ा, पोस्ट कुंवरपुर, नांकार बिजरा। कुल बकाया 28,140। रजिस्ट्रेशन संख्या UP 22BT4602। रजिस्ट्रेशन तिथि 19 मार्च 2024। वाहन प्रकार निर्माण वाहन। फिटनेस वैधता 18 मार्च 2026। मालिक का प्रकार फर्म। कर अवधि प्रारंभ 1 दिसंबर 2024। कर अवधि समाप्ति 31 अगस्त 2025। कर राशि 23,625। जुर्माना 4,332। मोबाइल नंबर 9410492039। वर्तमान पता अधूरी निर्माण अंकित गुप्ता, हाईवे धर्मकांटा। कुल बकाया 27,957। रजिस्ट्रेशन संख्या UP 22BT5077। रजिस्ट्रेशन तिथि 15 मई 2024। वाहन प्रकार निर्माण वाहन। फिटनेस वैधता 14 मई 2026। मालिक का प्रकार फर्म। कर अवधि प्रारंभ 1 अप्रैल 2025। कर अवधि समाप्ति 31 मार्च 2026। कर राशि 24,570। जुर्माना 1,229। मोबाइल नंबर 7678153013। वर्तमान पता ग्राम पट्टी कलां, तहसील सुअर, जिला रामपुर। कुल बकाया 25,799।